दोस्तों, यह लड़का होली के त्योहार पर ऑनलाइन एक टी शर्ट ऑर्डर करते हैं और टी शर्ट लेने के बाद वह उसे पहनते हैं और देखते हैं कि टी शर्ट तो बहुत टाइट है और वह टी शर्ट को रिटर्न करने के लिए डिलीवरी बॉय को बुलाता है और तभी उसका एक दोस्त आके होली है बोलकर उसी टी शर्ट को फाड़ने लगता है। ऐसा देखते ही डिलीवरी बॉय भग जाता है। ये देखकर लड़का को बहुत ही गुस्सा आता है। उसके बाद जो होता है उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका भी ऐसा दोस्त है तो कमेंट में यस लिखे। उसके बाद लड़का गुस्सा कंट्रोल करते हैं क्योंकि होली का त्योहार है।